देखिए असल में यहाँ पे चीज़ें बहुत मिली जुली हैं आपस में बहुत खलत मलत है बड़ी गड़बड़ है यानी कि जब हम आपने जो बात की ना उसमें दो की वर्ड्स हैं बुनियादी फरीक दो है एक आपने मज़बी तबका कहा और दूसरा आपने रियासत कहा अब अगर हम इन दोनों को डिफ़ाइन करें तो ये अपनी जगह इनके अंदर दोनों के अंदर बहुत सी पेचीदगियां और बहुत से कन्फ्यूजनस हैं मसलन मज़बी तबके से क्या मुराद है मज़बी तबके को रिप्रेजेंट कौन करता है अब यहाँ पे हमारी मज़बी सियासी जमातें मौजूद हैं क्या हम उनको मजहबी तबका कहेंगे फिर हमारे कराहाम हैं जो गैर सियासी हैं क्या हम उनको मज़बी तबका या उनका नुमाइंदा कहेंगे फिर और मदारस का पूरा एक बहुत बड़ा सिस्टम मौजूद है जिसमें लाखों के हिसाब से तलबा होते हैं तो क्या हम उनको मज़हबी तबका कहेंगे या क्या हम इन तीनों चारों एलिमेंट्स को मिला के मज़हबी तबका कहेंगे और अगर ऐसा कहेंगे जो कि कहा जाना चाहिए तो इस सूरत में कोई यूनिटी ऑफ कमांड तो वहाँ है नहीं और पे मफादात का टकराव भी बेताशा होता है यानी जब आप किसी पहलू को किसी हुक्म को रियासत अगर मनवाना चाहती है और बिलफर्ज उलमा के साथ मिलके बैठ के उस पर कोई एस ओ वगैरह तैयार कर भी लिए जाते हैं लेकिन जब उस पर अमल दरामद की बारी आती है तो ग्रास रूट लेवल पे नीचे मस्जिद की मौलवी साहब तक जाते जाते उसमें इतनी पेचिदगियाँ इतने अख्तिलाफ़ात बल्कि मैं तो ये कहूँगा वेस्टर्न इंटरेस्ट इतने ज़्यादा होते हैं मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स के कि वो चीज़ उस तरह से एग्जीक्यूट हो ही नहीं पाती और फिर सबसे बड़ा मसला ये है कि जब मज़हबी सियासी जमातों के उनके साथ लिंक्स हैं और वो मज़हबी सियासी जमातें गमेंट का हिस्सा नहीं हैं अगर नहीं है जैसा कि आज नहीं है या बिलूम नहीं है तो उनके अपने इंटरेस्ट होते हैं डेफिनेटली वो उस पूरी सिचुएशन को अपने तौर पर अपने हक में इस्तेमाल करने की कोशिश शौरी या लाशोरी तौर तो पर किसी न किसी सतह पर करते हैं तो ये मामला बड़े पेचीदा है इसका कोई फौरी हल तो शायद नहीं है लेकिन अगर हमारी रियासत संजीदा हो या संजीदा होती आज तक भी जो कि नहीं रही बदकिस्मती से और अभी भी नजर नहीं आती सच्ची बात है रियासत को करने के जो जो काम थे सोसाइटी में वो रियासत ने उनसे उनसे अपने आप को बचा के रखा है यानी फलाही की, फलाही काम है तो वो एन कर रही हैं जो सेहत के मामलाते हैं या तालीम के मामलाते हैं तो वो निजी शोबे के सपूर्त कर दिए आपने इसी तरह ये जो मजहबी या मसाजिद और मदारस का मामला है ये भी रियासत ने कभी इनको अपने हाथ में लेने की कोशिश नहीं की क्योंकि ये तो बहाल एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी हो जाती है और अगर देखा जाए तो ये काम है तो रियासत का ही कम तो अज़ कम मसाजिद मदारस की हद तक तो मैं कहता हूँ ये काम हर बिल्कुल रियासत के करने का काम है उनको रेगुलेट करे उनको फंड करे उनके मामला पे नज़र रखे लेकिन रियासत ने मुख्तलिफ वजूहत के बिना पे वक्तन फ़वका इससे पहले तो ही किए अल्लाह करे अगर आगे आने वाली कोई हुकूमत इस चीज़ को संजीदगी से देखे अब आप ये देखें ना कि ये येमा से जो मीटिंग का सिलसिला था ये कितने लेवल्स पर हो रहा था सियासी जमातों के साथ भी हो रहा था मजहबी सियासी जमातों गवर्नर इसमाइल साहब गवर्नर हाउस कराची में कर रहे थे सदर अलवी साहब कर रहे थे हमारी एक विफाकी मिनिस्ट्री है जो कि चीफ एग्जीक्यूटिव यानी इमरान खान साहब के नीचे आती वो भी इसको देख रहे थे और हमारे जी में भी जाके इस तरह की मीटिंग हो रही थी तो जब तक यूनिटी ऑफ कमांड नहीं होगी दोनों अतराफ से रियासत के अतबार से भी और दूसरी जानब से भी तो ये मसला हल तो नहीं हो सकता यह है बुनियादी ये है, है मंजरनामा पूरा पेचिदगी इसकी यह है